आप सब, तो ये मेरा दूसरा व्लॉग है। ये है व्लॉग चैलेंज का। इसको तो अगर रख दे यार। तो अभी हम चैलेंज करेंगे, तो आपको दिखाता हूँ चैलेंज की चीज़ें। तो इस व्लॉग को इधर से स्टार्ट करते हैं। वेलकम बैक टू द व्लॉग। ये सुभान है ना, चीज़ें लेके खड़ा है। अरे कितनी सारी चीज़ें कौन लेके आया? ये लेके आया। चीज़ें दिखा क्या किया है, चीज़ें दिखा क्या किया है। अभी आपको चीजें भी दिखाएंगे। बैठ जाओ, चीज़ें देखे क्या है। बैक टाइम मेरी तरफ कैमरा चॉकलेट चिप, ये ड्रीम क्रीम। मेरी तरफ कर दो। अभी हम आपको ये चीजें सारी इस पे चैलेंज करके दिखाएंगे, फिर मजा आएगा। और हमें चैलेंज करना इस चीजों का, हाँ चीज़ों का करेंगे भाई। चीजों का चैलेंज करेंगे। यम्मी यम्मी सारी आएगी मेरे हाथ में। हाँ बादाम बादाम, ओरियो ओरियो बिस्किट, ओरियो बिस्किट, ओरियो ओरियो ओरियो। आजा ले ले, खा ले, बस बस सिकोन। अब सिकोन पे बैठ जा तू। बस भाई। अरे भाई शाही भाई भी है भाई यहाँ पे। तो भाई क्या है, अब्दुल कादिर मुन्ना मुन्ना भाई सब अंदर डालो। अभी होगा चैलेंज, बादाम बादाम सब खा जाएंगे भाई। ओरियो का भी चैलेंज करो, ओरियो का। ओलियो भाई, अब हमारे दिमाग में आ गया चैलेंज। हमारा चैलेंज ये है कि हम एक बंदा जिसकी आंखों को बांधी जाएगी पट्टी, और बाकी के 3 बंदे उसको एक चीज़ खिलाएंगे और उसको वो चीज़ गेस करनी है कि वो क्या है, टेस्ट करके। यस, तो यही है। तो अभी हमें ना गैलरी में जाते हैं, देखे क्या है भाई मौसम की सूरत हाल। ओ भाई सर्दी है भाई, भागो भागो। गाइस आपको लग रहा होगा कि हम लोग कोयटा में, लेकिन हम लोग कोयटा में नहीं, कराची में। यहाँ पे भी 10 दिन की ये है विंटर। विंटर भाई, विंटर से बेजार हो गए। तो अभी करते हैं चैलेंज। चैलेंज के लिए बैठ भी गए। अभी मैं भी बैठ जाता हूँ भाई। तो अभी मोबाइल वहाँ पे रख रहा है। तो गाइस पहले करने वाले ये भाई सब। तो अब हम ये आदि करेगा। चीज़ सेलेक्ट करेंगे क्या लेंगे। चलो तो देखे क्या लेगा। हम मेरे को लेंगे, खानी है, गेस्ट करनी है यार। तुझे हम खिलाएंगे, तुझे गेस करना है। हाँ कुछ हार्ड देंगे ना। बे तुम बता ये। सही है। चलो भाई इसको बादाम। चलो भाई मैं बादाम नहीं है। ये वाला हम उसको देने वाले हैं। हाँ, इसको हम खिलाएंगे क्रीम ड्रीम क्रीम। नहीं बोलो नहीं। चलो ये आ गया बिस्किट। इसके हाथ में नहीं देना, नहीं तो पकड़ के पहचान। दिखाओ एक मिनट, अरे एक मिनट मेरे को दिखाओ। बताओ तो सही, मेरे को बताओ तो सही। खबर दे रहे हैं तेरे मुंह में डालेंगे डायरेक्ट। हाँ ना, और दिखा। खा खा, नहीं पकड़, नहीं हाथ में खा। हाँ खा। मेरे को याद है ना, मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। मेरे को याद है, मैं बोल यार समझ। मेरे को ये बटरफ्लाई बटर है। ये कौन सा चीज? हाँ भाई बोल दिया बटरफ्लाई। नहीं सबर, 3 चांस होंगे, एक हो गया। बटरफ्लाई तो कोई बिस्किट है यार। नहीं हाँ, बिस्किट तो है ही। बिल्कुल इजी बिस्किट है। हाँ नाम शुरू का बताओ। नहीं वो नहीं भाई, वो तो नहीं बताएंगे भाई। मुझे पूरा गेस करना है। यार कौन सा, मेरे को याद है। ये बिस्किट कोई खाओ। हार मान ली भाई। हार मान ली पक्का। यस, बहुत इजी। टक बिस्किट। यस, अबे यार आपकी बारी है। देखें तो अब हम इनको अब इसकी बारी। थोड़ा टाइम बेटा भाई जल्दी देना यार। तो मुंह तो अबे नीचे कर, थोड़ा ऐसे कर। पहले मैंने देखा था वो टक बिस्किट था। मेरा फ्लेवर मुंह में, मेरे को समझ नहीं आएगा। मेरे को कुछ अभी हम नहीं रहा। अभी हम सेलेक्ट कर रहे थे कौन सा बिस्किट हाँ, लाए। मिल गया हमको। बिस्किट नहीं है जरूरी, बिस्किट ओ भाई साहब, मिल गया है हमें। इतना छोटा बिस्किट। ओ भाई साहब, चलो, नन्ना मुन्ना नन्ना। खाओ थोड़ा वे मोबाइल को ऐसा तो कर इसका। बताओ। तू भाई बैठ जाओ। ये केक है। केक तो है। हाँ नाम बता दे, नाम बताओ। नहीं हाँ चॉकलेट वाला केक है। स्ट्रॉबेरी वाला, सॉरी स्ट्रॉबेरी वाला। स्ट्रॉबेरी केक। वो गोल वाला केक है, ठीक है। नाम बताइए सर, नाम। ओ लो, इतना नाम आसान चाहिए तो नाम। भाई तो नाम नहीं बता पा रही। हम तो देख लेते हैं नाम क्या है। अच्छा ये नाम बता रही है। नाम बता, लड़की है। अरे गेस नहीं कर पाए। अरे यार नाम नहीं आ रहा, मैं बोल दिया केक है स्ट्रॉबेरी वाला। नाम बताओ यार, भाई, नाम तो- चाहिए। नाम दिखाओ, बता दी भाई, नाम दिखाओ। बहुत ही आसान है भाई, वो खाते अरे हैं यार वो एक गोल वाला केक होता है, अंदर से वो क्रीम वाली होती है यार। हार मान गया। स्ट्रॉबेरी केक है। हार मान गया तो बोल। जी से नाम आता है, आगे नहीं याद आ रहा है। अच्छा चल ये बता दे, नाम अच्छा। किससे आता है? पहला अल्फाबेट क्या है? जी पक्का लॉक कर दे। हाँ यस यस, तो भाई तो जीत गए। हो गया है भाई। यस
जीत हो गई माशाल्लाह अब माशाल्लाह। आएगा दूसरा प्लेयर। तो गाइस अब ये गेस्ट करेगा तो भाई क्या अब इसको हम देते हैं। इसका मुंह मैं वो ये लो। पट्टे ये लो अब ये खाओ बड़ी इतना आसान यार, ईट जेली। ये विनर यार इतना आसान ईट जेली। मैं अबे यार, यार बहुत आसान चैलेंज आता रहता है। तो ये गाइस अभी कर रहा है अली व्लॉग्स 59। अली अली कर ये रहा तो है। क्या कर रहे हो ये? सूजी का इधर सूजी दिया है आपने। पता नहीं। चलो चलो अब खिलाओ उसको भाई जल्दी। तो भाई क्या गेस्ट करेंगे हम इसको आपको लाइक सब्सक्राइब करते हैं। चलो और मैं देखो लाइक सब्सक्राइब कर दूंगा, अभी दे दे कुछ। क्या हुआ, कहाँ है भाई? अच्छा दो कुछ। हाँ ये क्या है? ये तो स्कैम है। स्कैम हो गया भाई। क्रीम हाँ सही नाम बता। क्रीम है। सही है भाई। तो गाइस ये भी जीत गया, मैं हार गया, सब जीत गए। ये गाइस ये तो बड़ा लूजर है। ये बहुत बड़ा व्लॉग था। आई होप आपको ये पसंद आया तो होगा। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं